तो आप लोगों को शायद थंबनेल और टाइटल देख के मालूम चल गया होगा कि हम लोग आज कहाँ जा रहे हैं। तो चलिए पहले गाड़ी में बैठते हैं और स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जा रहे थे मेरे प्रिंटर की दुकान पर, क्योंकि मेरे प्रिंटर में कुछ डिस्ट्रैक्शंस आ गया था, क्योंकि जब मैं प्रिंट कर रहा था उसके ऊपर लाइनिंग आ रही थी। और तो प्रिंटर वैसे भी मेरी वारंटी के अंदर थी, इसलिए मैंने आज इस दिन सोचा था कि मैं आज प्रिंटर दुकान पे ले जाकर इसके अंडर वारंटी में रिपेयर करा दूंगा। तो मेरे प्रिंटर देन एंड देयर तो रिपेयर नहीं हुई, लेकिन उसी दिन रिपेयर हो गई। जस्ट 4-5 घंटे लगे, लेकिन रिपेयर तो हो गई। तो यही था इसका मेन टॉपिक। तो अब आगे चलते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. मैं प्रिंटर रिपेयर भी हो गया था ठीक से, और अभी ठीक से प्रिंटर काम भी कर रहा है। क्योंकि मैं उस टाइम रिकॉर्ड नहीं कर पाया, क्योंकि अभी आपने जो टाइम लैप्स देखा, वो टाइम लैप्स रिकॉर्ड करते इस टाइम मेरा बैटरी ख़त्म हो गया। उफ यार, ये ऑटो, चलो खैर छोड़ो, बस इतनी सी बात है। लेकिन प्रिंटर ठीक हो गया, वो मुझे अच्छा लगा। और आगे देखना, ठीक है, स्किप मत करना। So right now I've done all the editings. तो दिन भर एडिटिंग करते करते मैं दिन भर बैठते रह गया, तो थोड़ा गला बैठ गया है। तो मैं यहाँ पर अभी अपने छत में आया था, मीन्स टेरेस। तो यहाँ पर मैं जस्ट एक छोटा सा वॉक लेने के लिए आया था। तो भाई मैं छत में आके एकदम पूरा शॉक हो गया, क्योंकि यूजुअली यहाँ पर स्काई इतना क्लियर नहीं होता है। तो आज यार इतने सारे स्टार्स और मून, चांद भी एकदम क्लियर दिख रहा है। कम ऑन यार, ऐसा माहौल रोज़ देखने को मिले तो कम से ज़िंदगी बदल जाएगी। कम से कम हम लोग फिट और हेल्दी तो रह पाएंगे। ऑलमोस्ट नहीं है। तो मैं अभी अपना वॉक कंप्लीट करके आप लोगों को रूम में मिलता हूँ। गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो टुडे इज़ द नेक्स्ट डे। तो कल हम लोगों ने बहुत मस्ती की और मज़ा भी आया। This is the overall vlog which I shorted from past 3 days. तो अब से मैं कंटिन्यू ब्लॉग करूँगा, लेकिन डेली पोस्ट नहीं होगा। जो होगा एवरी 3 days के इंटरवल में मैं एक वीडियो डालूँगा। तो यही है, स्टे ट्यून्ड एंड स्टे सेफ, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। इफ यू आर न्यू देन do press the bell icon and subscribe to my channel. See you soon. Goodbye.